लो जी चोरी दा मान डेयरी फार्म दी जी अज तुहानू विजिट कराने जी। पहले नंबर ते गां जी चोरी दा मान खग्गा साहब दी जी। माशाल्लाह चंगी गां है जी, सोहना थन छन गां दा। दूसरे नंबर वैड़ आ गई जी, सोहनी माशाल्लाह वैड़ पहलन गब्बन है जी, तकरीबन को 20 दिन महीना लैंदी गां जी। बड़ी सुथरी वैड़ माशाल्लाह। थना दी फाल बड़ी बिथी थना दी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐ गां सी ना, घंटी के निशान को दबाना ना क्या भूलें। ऐ गां सी ना दी ये गाय सच्चा सी शोदा मुंडा के किवें वो बैठी किन्ने दी बैठी स्टार भी बना मेरा चैनल सब्सक्राइब अरे पर झाड़ी बड़े गुजरात वाले जी तेनू पे फोन कर या बंदा दे तू गावा छੱਡ कितने पैसे लेना है गल कर बैक आए आप मामा मेरा कैसे घर माशाल्लाह जी बच्चे ने इधर आ गया जी मज्जां दा सैटअप। अगे केड़ा नहीं जानी अगे नहीं जानी वो है ना वो जेड़ा जेड़ा को आया ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਕਰੀ ਜੋ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਆ ਜਾ ਭਾਈ ਕੱਟੀਆਂ ਹੀ ਨੇ एक मूँह की खोड़ी है मज नक च पाया ने कड़ा जा। इधर गाँव आ गई जी फिर आई गाड़ी चंगी भी बैठ गब्बन है पहले बच्ची है भी गब्बन। दूसरी आ गई गां जी इधर ज़्यादातर गावां सोने वाली ने जी। एक गां जी पहले नंबर तो बहाई है वो मेरा ख्याल है सूई है ताज़ा। जानवर माशाल्लाह मज्जां सुथरियां ने जी, गावां भी सुथरियां ने। एक बच्चे आ गए
मुश्ताक है वैड़ी सेल करनी है खग्गे हाँ आया थे ना नंबरदार वेखण अच्छा अच्छा सब टॉप दी जी है वैड़ी मेरे पसंद दी माशाल्लाह चंगी हाइट है नस्ली जानवर मुंह चुकी होने को पता कोई नहीं दोंदी दोंदी वैड़ जी आ ये बारे कोई इंटरस्टेड होए बंदा तो राबता कर सकता मेरे नंबर से जी खग्गा साहब ने बंदा पुछ दस लेंदा दी गल आप मौजूद कोई नहीं खग्गा साहब इत्थे डेयरी ते पुछ लेना सी उन्हें गल शायद बेचदे होण क्योंकि अगे गाह के काक वेंदा है पिया वैड़ी नूं माशाल्लाह ये कोई 10 दिन 15 लैंदी है तो चंगी थल्लों बन जे दी वैड़ी सुथरी वैड़ आ पिछले घर दी गब्बन है ये तो केड़ा घर दी मर हाँ नंबर फिर मैं दोस्तों अपना दोहरा देना 0343 77 82 028 ये कॉल नंबर है 0316 49 47 051 ये व्हाट्सअप नंबर है जी आप पूरा व्यू डेयरी का है दोस्तों के गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक करो सबसक्राइब करो और अपने भाई को अपनी खिदमत का मौका दियो मिला दोस्तों फिर आइंदा आने वाली वीडियो फी अमान अल्लाह अस्सलामु अलैकुम।